दोस्तों नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर पीके। आप सबका वेलकम है मेरे चैनल हेल्दी लाइफ विद आयुर्वेदा में। आज की वीडियो हम बना रहे हैं, कई बीमारियों को अकेले ही ख़त्म कर देता है ये पौधा। घर में यदि आप इसे लगा लेंगे तो बहुत लाभ होगा आपको। आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है, यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएँ ताकि कोई वीडियो आप मिस नहीं कर पाएँ। आपने आंवले का नाम तो सुना होगा, लेकिन क्या आपने भुवई आंवला के बारे में सुना है? शायद नहीं, या हो सकता है आप में से किसी ने सुना हो। बेहद ही कम लोग इसके बारे में जानते हैं। दरअसल ये एक ऐसी जड़ी बूटी है जो कई बीमारियों को ख़त्म करने के लिए प्रयोग में ली जाती है। आज हम आपको भुवई आंवला से होने वाले स्वास्थ्यवर्धक लाभों की जानकारी देंगे। पीलिया में लाभकारी। यह पीलिया में काफ़ी फायदेमंद होता है। इसके लिए इसे जड़ सहित उखाड़ लें और इसका काढ़ा बना लें और इसे सुबह शाम सेवन करें। इससे पीलिया ठीक हो जाता है। लीवर में सूजन होने पर भुवई आंवला का रस और पुनर्नवा के रस, इन दोनों का सेवन करें। इससे लीवर की सूजन कम हो लगती है, धीरे धीरे ठीक हो जाता है व्यक्ति। खांसी में असरकार। काफ़ी दिनों से यदि लंबी खांसी से आप परेशान हैं तो भुवई आंवला तथा तुलसी की पत्तियों का काढ़ा बनाकर पिएं। इससे आपको बहुत लाभ मिलेगा। डायबिटीज़ के लिए, डायबिटीज़ के रोगियों को भुवई आंवले और काली मिर्च का सेवन करना चाहिए। इससे डायबिटीज़ कंट्रोल रहती है और कोई परेशानी नहीं होती। मुंह के छालों में लाभदायक। मुंह के छाले होने पर भुवई आंवला के पत्तों को चबाना चाहिए। इससे मुंह के छाले ठीक हो जाते हैं। तो दोस्तों, ये थे भुवई आंवला के बहुत अधिक लाभ और प्रयोग। आपको वीडियो कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। यदि आपका कोई सवाल है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। हम नेक्स्ट वीडियो में उसका समाधान करने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।